हम जब अपने गांव से डेरे पापा ओनली लेके आए थे तभी ना पापा वापस आ गए, तभी हम जॉय खा लिया घर में। रखते जाओ इब्राहिम। इब्राहिम ये ऑरेंज कौन लेके आया? पापा। और कहाँ से लेके आए हैं ऑरेंज? चाली पीना मेरे गांव से। गांव से लेके आए हैं। आपको ऑरेंज पसंद है? कितने पसंद है? सारे। सारे पसंद है। तो आप ऑरेंज, वाओ आप ये ऑरेंज आप रख रहे हो, अपने फ्रेंड्स को भी दोगे? कौन कौन से? हाँ, कौन से? इनको आयरा लोगों को। कोई आयरा तो अली के फ्रेंड्स है, वेल्डा मेरी है। अच्छा, आप उसको दोगे? पकड़ लो कोई बात नहीं है, पकड़ लो, रख लो उसको। चलो रखो इसमें, शाबाश। पापा हमारे गाँव से माते लेके आए हैं। मेरी जो उल्लू बात नहीं। दो बैठ के बैठ के
ये शर्मा जोर लगाओ भाई, लगाओ जोर उठ के ऐसे। इब्राहिम उठा लो, इब्राहिम लो, उठाए नहीं जा रही। इब्राहिम दोबारा ट्राई करो, एक और ट्राई करेगा इब्राहिम, एक और ट्राई करेगा इब्राहिम। ऊपर छाने हैं भाई जी।